You got the sauce, bitch. सो हेलो गाइज, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं टेक दरबार। सो गाइज, आज की जो वीडियो है काफ़ी फैंटास्टिक, इसमें थीम्स बताने वाला हूँ आपको मैं। बहुत ही अमेजिंग लुक आपके फ़ोन को प्रोवाइड करवाने वाली है। सो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। जिन्होंने इस थीम की वीडियो नहीं देखी, आई बटन पर लिंक दे दूँगा। काफ़ी फैंटास्टिक थीम है, जाके देख सकते हैं। पहली जो हमारी थीम आती है, आप देख सकते हैं काफ़ी लाइटनिंग और काफ़ी अमेजिंग लॉक स्क्रीन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। एज लाइटनिंग के साथ देख सकते हैं कितनी अमेजिंग लुक दे रही है। मिनिमल से आपको सेंटर में विजेट मिलता है, टॉप पे क्लॉक, डे टाइम, वेदर का, और काफ़ी अमेजिंग लगता है। लेफ्ट स्वाइप करते हैं तो आपको शॉर्टकट मेन्यू मिलता है थोड़ा सा, और बॉटम राइट स्वाइप करते हैं तो आपका कैमरा ओपन हो जाता है। होम स्क्रीन की बात करें तो होम स्क्रीन आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलती है एज लाइटनिंग के साथ, और यहाँ पे आपको डिफॉल्ट ही विजेट देखने को मिल जाता है। टॉप में आइकन पैक्स की बात करें तो काफी अच्छे कलरफुल आपको बॉर्डर लाइन के साथ जो है आइकन पैक्स भी देखने को मिल जाते हैं। सेटिंग्स की यहाँ पे बात करूँ तो सेटिंग्स आपको ऑलमोस्ट डिफॉल्ट ही देखने को मिलती है। डायलर की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो डायलर काफी अमेजिंग आपको देखने को मिल जाता है, कलरफुल सा यहाँ पे, और बहुत ही अमेजिंग लुक प्रोवाइड करवाता है। कॉन्टैक्ट्स की अगर बात करें तो कॉन्टैक्ट्स भी इसी तरह से ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड के साथ काफी अमेजिंग लगते हैं। मैसेजिंग ऐप की बात करें तो मैसेजिंग ऐप भी आपको ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड के साथ देखने को मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं कंट्रोल सेंटर की। कंट्रोल सेंटर की बात करने से पहले मैं आपको दिखा दूं कि ऊपर स्टेटस बार के आइकन्स आप देखेंगे तो काफ़ी अमेजिंग आपको बैटरी का आइकन कलरफुल देखने को मिल जाता है। कंट्रोल सेंटर की बात करें तो कंट्रोल सेंटर भी आपको काफ़ी अमेजिंग ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड के साथ देखने को मिलता है। हार्ट शेप में आपको टाइल्स देखने को मिल जाती है, और इस तरह से जिस टाइल को आप एनेबल करते हैं वो जो है आपकी आउटलाइन देखने को मिल जाती है उसमें, काफ़ी अमेजिंग। चलिए जल्दी से इस थीम का नाम देख लेते हैं गाइज। इस थीम का नाम आता है लाइन्स कलर, जो कि काफ़ी अमेजिंग थीम है और बहुत ही अमेजिंग लुक आपके फ़ोन को देती है। गाइज, वीडियो और थीम्स पसंद आ रही हो तो जल्दी से लाइक बटन पे क्लिक करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए जल्दी से नेक्स्ट थीम की ओर चलते हैं गाइज। नेक्स्ट थीम की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो आप देख सकते हैं काफ़ी अमेजिंग आपको लॉक स्क्रीन देखने को मिलती है, और ज़्यादा फंक्शनैलिटी इसमें आपको लॉक स्क्रीन में ही देखने को मिलने वाली है। काफ़ी अमेजिंग आपको एज लाइटनिंग देखने को मिल जाती है, और काफ़ी सारे चेंजेस भी आप कर सकते हैं यहाँ पे। सेंटर में आपको क्लॉक विजेट देखने को मिलता है, एनालॉग और डिजिटल दोनों में ही, और आप देख सकते हैं इस तरह से आपके कलर जो चेंज होते रहते हैं। आप जितनी बार भी आप स्क्रीन ऑफ करके ऑन करेंगे आपका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। नीचे आपको यहाँ पे दो आइकन्स देखने को मिलते हैं। राइट से जब आप स्वाइप करते हैं तो आपका कैमरा ओपन हो जाता है। लेफ्ट नीचे आप देख सकते हैं कि सेटिंग्स का आपको आइकन देखने को मिलता है यहाँ पे, जिस पे आप टैप करते हैं तो आपकी सेटिंग जो है खुल जाती है लॉक स्क्रीन की इस तरह से। आप काफ़ी सारे चेंजेस कर सकते हैं यहाँ से। ग्रेविटी डिस्क्लोरेशन जो आपको चाहिए, यहाँ पे डायनामिक इफेक्ट अगर आपको चाहिए तो आप एनेबल कर सकते हैं। देखिए मैंने डिसेबल कर दिया तो आपका जो वो एज लाइटनिंग राउंड में घूमना जो है बंद हो गई है। इस तरह से इजीली कलर चेंज होते रहेंगे। डायनामिक इफेक्ट ऑन करेंगे तो इस तरह से एज लाइटनिंग जो है आपकी चारों तरफ घूमना शुरू कर देगी। मिरर इफेक्ट्स आपको देखने को मिल जाता है, इस तरह से मिरर इफेक्ट आपका आ जाएगा। काफ़ी सारी सेटिंग है। चार्जिंग इफेक्ट्स आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी सारे आपको चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिल जाते हैं। ये वाला लगाता हूँ तो ये वाला ऐसा है तो ऐसा। काफ़ी अमेजिंग लगते हैं। जैसे कि मैं आपको ये वाला करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपकी चार्जिंग एनिमेशन चलने लग जाती है। जैसे आप चेंज करेंगे वैसा आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से मैं आपको दूसरा लगा के दिखा देता हूँ। इस तरह से चेंज किया है तो ये जो है इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी सारे आपको चार्जिंग एनिमेशन भी देखने को मिलते हैं, बहुत ही अमेजिंग लगते हैं। और यहाँ से आप डिसेबल कर सकते हैं इसको। ये 24 आवर्स नहीं रहेगा, फिर जब आप चार्जिंग लगाएंगे तभी आपको दिखेगा। देन यहाँ पे पार्टिकल इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं आपको। पार्टिकल इफेक्ट करेंगे तो इस तरह से पार्टिकल्स जो है आपको देखने को मिल जाते हैं। क्लॉक स्टाइल यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। क्लॉक स्टाइल्स के भी एनिमेशन देखने को मिलते हैं। 3 स्टाइल्स आपको देखने को मिल जाते हैं इस तरह से। लॉक स्टाइल भी यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं जैसा आपको चाहिए। इस तरह से साइड ब्रीथ चाहिए, जैसे आपको चाहिए आप चेंज कर सकते हैं। चार्जिंग स्टाइल्स आपके यहाँ सामने। इस तरह से आपको देखने को मिल जाती है। लॉक स्क्रीन काफ़ी अमेजिंग लगती है, और लेफ्ट से जब आप स्वाइप करते हैं तो कुछ शॉर्टकट मेन्यू आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। चलिए जल्दी से होम स्क्रीन की तरफ चल लेते हैं।
सो होम स्क्रीन की बात करें तो होम स्क्रीन आपको कुछ इस तरह से मिनिमल से देखने को मिल जाती है। डिफॉल्ट आपको विजेट मिलता है ऊपर, क्लॉक विजेट। आइकन पैक्स की बात करें तो काफ़ी अमेजिंग आइकन पैक्स आपको ग्रेडियंट शेप में देखने को मिल जाते हैं, लाइटनिंग, नियॉन लाइटनिंग शेप में आपको काफ़ी अमेजिंग लगते हैं। सेटिंग्स की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो सेटिंग्स आपको कुछ इस तरह से डिफ़ॉल्ट ही देखने को मिलती है। डायलर की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो डायलर आपको कुछ इस तरह से ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड के साथ देखने को मिलता है, काफ़ी अमेजिंग लगता है और बहुत ही अमेजिंग लुक देता है, आप देख सकते हैं। कॉन्टैक्ट्स की बात करें तो कॉन्टैक्ट्स भी इसी तरह से ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड के साथ देखने को मिल जाते हैं। मैसेजिंग ऐप की बात करें तो मैसेजिंग ऐप भी आपको इसी तरह से ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड के साथ देखने को मिल जाती है। सो अब बात कर लेते हैं कंट्रोल सेंटर की। सो कंट्रोल सेंटर की बात करें तो कंट्रोल सेंटर आप देख सकते हैं आपको ऑलमोस्ट डिफ़ॉल्ट ही देखने को मिलता है, ज़्यादा चेंजेस आपको इसमें देखने को नहीं मिलते हैं। सो चलिए जल्दी से इस थीम का नाम देख लेते हैं गाइज। सो इस थीम का नाम आता है MiUi, जो कि काफ़ी अमेजिंग थीम है और बहुत ही अमेजिंग कस्टमाइजेशन आपको लॉक स्क्रीन में प्रोवाइड करवाती है। सो होप गाइज कि आप सबको वीडियो और थीम्स पसंद आई होगी। सो पसंद आई तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन के साथ ऑल ऑप्शंस को क्लिक करना ना भूलिए। मैं फिर मिलता हूँ आपसे एक और ऐसी बेहतरीन थीम्स की वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स, जय हिंद।